हेलो फ्रेंड्स, अभी मैं अपने रूम में बैठ कर के लैपटॉप पे वर्क कर रहा था और तभी मैंने बाहर बारिश की आवाज़ सुनाई पड़ी और अचानक से बिजली कड़कने की आवाज़ सुनाई पड़ी। तो मैंने अपना जब विंडो ओपन किया और बाहर जब मैंने देखा, इतनी भयानक बारिश और इतना भयानक लाइटनिंग यहाँ पे हमने देखी। तो हमने कहा लो अपना कैमरा ओपन करें और रिकॉर्ड करके आप लोग को भी दिखाएं कितनी भयानक यहाँ पे लाइटनिंग हो रही है और इतना तेज़ यहाँ पे बिजली कड़कने की आवाज़। ऐसा लग रहा है कि ऊपर से कोई फ्लैश लेके फ़ोटो खींच रहा है। इसमें देखिएगा आप लोग कितनी तगड़ी तरीके से आवाज़ यहाँ पे लाइटनिंग की है और सामने ऐसा लग रहा है कि लाइट ऊपर से जो लाइट है वो सामने ही गिर रही है। तो इसको देखिए।